नमस्कार दोस्तों क्या आप जानते हैं कि एक ऐसा भी गांव है जिसमें पक्षी आत्महत्या करते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये बात बिल्कुल सच है। दोस्तों, असम में जतिंगा नाम का एक गांव है जो अपनी अनसुलझी रहस्यमयी घटनाओं के लिए मशहूर है। दोस्तों, असल में यहाँ दिसंबर और नवंबर के महीने में कई हजार पक्षी पेड़ों और इमारतों से टकराकर आत्महत्या कर लेते हैं। दोस्तों, ये स्थिति हर साल देखी जाती है, लेकिन सटीक वजह आज तक पता नहीं चला। तो दोस्तों, आपको ये रहस्यमयी गांव कैसा लगा, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।